हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है उमा और मेरे चैनल अर्ली चाइल्डहुड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि शुरुआत में ही बच्चों के खांसी और जुकाम को हम किस तरीके से रोक सकते हैं। वो क्या क्या घरेलू उपाय हम उपयोग कर सकते हैं जिससे कि बच्चों का खांसी जुकाम आसानी से हम घर पर ही ठीक कर सके। कोरोना वायरस चल रहा है तो बच्चों को बाहर ले जाना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो अगर हल्का फुल्का कुछ खांसी जुकाम के लक्षण आपके बच्चों को दिखते हैं तो आप मेरे दिए हुए इन उपायों को आजमाइए और तो आपका बच्चा बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी दे दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले टिप है कि सरसों के तेल का हाथ लगाना। बच्चों को अपने फिंगर को डिप करके तेल में जरा सी और बच्चों के इस तरीके से आप नोजी पे लगा सकते हैं जिससे कि नोजी सूखेगी नहीं और नाक में और उनको आराम मिलेगा काफी। तो शुरुआत में ही आप ये सब करें तो बच्चों को इन्फेक्शन से बचाया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारे पास हल्दी वाला दूध। बच्चे को दिन में एक बार पिंच भर इतनी सी हल्दी डाल के दूध में दें, इससे भी बच्चों को बहुत आराम पड़ेगा। हल्दी एंटीबायोटिक होती है और वो बच्चों को बहुत जल्दी आराम देती है। तीसरा है हमारे पास अदरक का रस। अदरक को कस के और उसका जरा सा रस निकालकर और उसको शहद के साथ आधा चम्मच शहद के साथ बच्चों को आप खिलाएंगे तो बच्चों की नोजी, नाक और गला ये पूरा खुल जाएगा। ये मैं अपने घर में भी यूज करती हूँ तो ये बहुत ही इफेक्टिव होता है। इससे खांसी तुरंत खत्म हो जाती है और ये सारे घरेलू उपाय है तो इनसे कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। सो नेक्स्ट है रात को बच्चे को बेसन का हलवा बनाकर दें। हल्का सा निवाया दें और उसके बेसन के हलवे में आप एक चुटकी काली मिर्च डाल दें। अगर आप इतना हलवा ले रहे हैं बच्चे के लिए तो एक चुटकी उसमें काली मिर्च डालकर तब बच्चे को रात को खिलाएं। उससे भी बहुत ही अच्छा रहता है और बहुत जल्दी जुकाम और खांसी ठीक हो जाते हैं। तो नेक्स्ट है अगर आपके बच्चे को जुकाम ज्यादा हो रहा है, एक तो है कि स्टीम देना, बच्चों को स्टीम दें। दूसरा है अगर आपके घर में स्टीमर नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे, तो क्या करना है कि एक प्रेस लीजिए, प्रेस पे एक रुमाल को प्रेस कर दीजिए, वो हल्का सा निवाया रह जाएगा। उससे इस तरीके से रख के आप बच्चे की नाक की सिकाई कीजिए, उससे भी बहुत आराम पड़ेगा बच्चों को। नेक्स्ट है गिलोय के पत्ते का काढ़ा बनाना। गिलोय के पत्ते कहीं पर भी मिल जाते हैं और उसका काढ़ा बनाकर बच्चे को पिलाइए। एक पत्ता आप डाल लेंगे उसमें एक गिलास पानी डालकर और तब तक वो आधा ना रह जाए जब तक उसको पकाइए और उसको या तो नमक के साथ में मिलाकर जरा सा या शहद के साथ मिलाकर भी आप उसको बच्चों को दे सकते हैं। इससे इम्यूनिटी बहुत जल्दी बूस्ट होती है बच्चों की। नेक्स्ट है जायफल। जायफल का एक आता है बाजार में, आसानी से मिल जाता है। उसको घिस कर और उसका जो पेस्ट होता है वो इतना सा बिल्कुल चुटकी भर से भी कम, उसमें या तो शहद मिला सकते हैं या ऐसे ही बच्चों को हल्का सा चटा सकते हैं। इससे भी बहुत जल्दी बच्चों को खांसी और जुकाम में आराम मिलता है। और गर्म पानी पिलाएं अपने बच्चों को। जब लगे कि खांसी जुकाम बच्चों को शुरू हो रहा है, गले में खराश हो रही है, तो उसको दिन में 3 बार 4 बार निवाया पानी दें। निवाया पानी और दे और उसको ठंडी चीजें बिल्कुल बंद कर दें, जैसे आइसक्रीम है और ठंडाई है। गर्मियाँ चल रही है तो बच्चे ठंडाई है, ठंडा जूस पी लेते हैं, ठंडा पानी पी लेते हैं। इन सब चीजों से बचकर रहें और बच्चों को ये सब चीजें ना दें तो आपका बच्चा बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो गाइस ये सब सामान आपको अपने रसोई में, अपने किचन में आराम से मिल जाएगा। इसके लिए कोई भागा दौड़ी भी नहीं करनी पड़ेगी। इनमें से आप कोई भी टिप्स अपना लो, कोई भी घरेलू उपाय अपना लो, उससे ही बच्चों को आराम लगना शुरू हो जाएगा। क्योंकि मैंने ये सब अपने बच्चे के ऊपर ट्राई किया हुआ है और ये बहुत ही अच्छा है। और ये खांसी और जुकाम के लिए हम बड़े भी यूज करते हैं, अपने घर में हम सब करते हैं यूज। तो आप ये सब यूज करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।